25 ट्रक्स हैं अभी आपकी, राइट? अब 100 का आपका प्लान है, अभी 25 पे आपका नॉर्मली अगर मैं बोलूँ तो टर्नओवर इस टाइम पे क्या होगा अंदाजा? सर देखो, अभी हम स्लो चल रहे थे। नाउ आफ्टर फाइनेंस पार्टनर वी आर मोर इनटू लाइक, मतलब अगर लार्जेस्ट बात करूँ तो हमारा एक कस्टमर भी ऐसा है जो 25 करोड़ रोज का तेल लेने को तैयार है। अच्छा। 200 केल 300 केल तेल लेने को तैयार है। तो बाय दिस मार्च आई एम थिंकिंग कि हम नियर बाई 500 करोड़ के आसपास में होंगे।